हर गरीब परिवार में एक ऐसा सदस्य जरूर होता है जो उस परिवार को गरीबी से निकालकर हाई क्लास फैमिली में बदल सकता है। आपकी फैमिली में आप वो इंसान हो सकते हो। नफरत करना उन मूर्ख लोगों का काम है जिनको लगता है कि वो हमेशा के लिए जिंदा रहेंगे। इससे किसी को कोई फर्क नहीं पड़ता कि आप कितने दुखी हो, कितने उदास हो, कितने टूट चुके हो। इसलिए आपका काम केवल एक ही होना चाहिए कि आप किसी भी हालत में अपना काम ना छोड़ो।